हाय गाइस, वेरी गुड मॉर्निंग। मैं समर आप लोगों के सामने आज फिर आया हूँ और अभी 4:45 अर्ली मॉर्निंग हो रही है और हम लोग आज मेकाडेतु जो संगम है मैसूर रोड पे वहाँ जाने वाले हैं। अनफॉर्चुनेटली राशि नहीं होंगी हमारे साथ क्योंकि उनका ऑफिस है मॉर्निंग को। तो मेरे साथ मेरे दो फ्रेंड हैं जो ज्वाइन करने वाले हैं और लेट्स सी हाउ इट गोज। इट्स अ शॉर्ट बाइक ट्रिप, सो कीप वॉचिंग। रोड एकदम खाली है और एकदम ठंडी है यार। अराउंड अभी 5 बज रहे हैं, तो लेट्स सी हम लोग कब तक पहुंच पाते हैं। आई डोंट थिंक कि हम लोग 7 बजे के पहले पहुंचेंगे क्योंकि ट्रैफिक जो स्टार्ट होती है मैसूर रोड पे, अगर वो नहीं मिलेगी तो हमारी किस्मत बहुत अच्छी होगी। लेट्स सी गाइस, अभी तो हम लोग मिले भी नहीं हैं, तो उन लोग को भी आने में भी अराउंड 15 मिनट्स लगेंगे। तो आई डोंट थिंक, ओके नो प्रॉब्लम, विल कैच अप देयर एट नाइस रोड। अभी जस्ट मेरी बात हुई है मेरे फ्रेंड से और वो लोग चाय पे धोखा दे चुके हैं ऑलरेडी। अभी तक तो निकले भी नहीं हैं, ठीक है, मतलब अभी रोड पे ही हैं, कहीं पे चाय वाय पी रहे हैं। तो अगेन इट विल टेक अनदर 10 to 15 मिनट्स जैसा उनका लाइव लोकेशन शो कर रहा है। लेट्स सी क्या होता है, जब तक मैं नाइस रोड का ही मज़ा लेता हूँ। वी हैव ऑलरेडी क्रॉस नाइस रोड और अभी हम लोग कनकपुरा रोड पे हैं। टोटल अराउंड 90 to 95 किलोमीटर की डिस्टेंस होती है बैंगलोर टू संगम की। रोड अच्छे हैं, कहीं कहीं पैचेस हैं, बट या इट्स गुड। अगर आप कार से भी जा रहे हो तो इट्स नॉट बैड, आप जा सकते हो। बट बाइक ट्रिप अगर आप फ्रेंड्स के साथ जाना चाह रहे हो, इट्स रियली गुड। फॉर योर इन्फॉर्मेशन गाइस, मैं बताना भूल गया, हम लोग टोटल 4 फ्रेंड थे और डीके ने लास्ट मोमेंट पे एंट्री मारी। थैंक यू सो मच डीके। और राज जो 390 RC ड्राइव कर रहे हैं, मैं R15 V2, सुमन पल्सर 220 और डीके जो लास्ट मोमेंट पे एंट्री करा था FZ के साथ। बहुत ही इन्जॉय करा हम लोगों ने। अर्ली मॉर्निंग के टाइम पे आप लोग जाने के समय पे ही जितना पिक्स कैप्चर कर पाओ वो बेटर होगा, क्योंकि वाइल रिटर्निंग बहुत ही ज़्यादा धूप रहेगी, गर्मी रहेगी और वो थकान में मतलब पिक्स लेने का मज़ा नहीं है। अगर आप फर्स्ट टाइम जा रहे हो तो बेटर होगा कि आप GPS के थ्रू आप लोग जाएं, क्योंकि कन्फ्यूज़न कहीं ना कहीं हो सकती है, जैसा कि यहाँ पे हम लोग भी कंफ्यूज हो गए हैं।
यहाँ पे हम लोगों ने एक छोटा सा हॉल्ट लिया। ऑलरेडी हम लोग 80 किलोमीटर कवर कर चुके हैं। अराउंड 15 किलोमीटर्स और जाना है संगम। वेदर काफ़ी अच्छी थी, जिसके वजह से हम लोगों के लिए बहुत ही कंफर्ट राइड था। बारिश कहीं पे भी नहीं हुई। फाइनली हम लोग पहुंच चुके हैं संगम, और डायरेक्टली हम लोगों ने सोचा कि संगम पहुंच करके ही कुछ ब्रेकफास्ट करेंगे। वी हैव ऑर्डर्ड ब्रेड ऑमलेट और पराठे। यहाँ पे मैं रियल टाइम वीडियो शूट करना चाह रहा था, बट ड्यू टू सम प्रॉब्लम विथ माइक क्लैरिटी नहीं मिल पाई। विदिन 10 किलोमीटर आप संगम से चुंची फॉल भी जा सकते हैं। और जैसा कि आप देख रहे हैं कि हम लोग चुंची फॉल पहुंच चुके हैं, बट अनफॉर्चुनेटली ड्यू टू गवर्नमेंट रूल्स हम लोग नीचे नहीं जा पाएंगे, क्योंकि नीचे जाना अलाउड अब नहीं है। चलिए आप लोगों को कुछ फ़ोटोज़ दिखाता हूँ जो इस ट्रिप पे हम लोगों ने लिए हैं। Thank you so much for watching this video. Kindly like, subscribe and share.